नमस्कार, मैं हुसैन रिजवी। मैं हूं मीनाक्षी जोशी और मैं हूं ज्योत्सना पाटनी। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रिया सिंह सोमवंशी। अच्छा मीनाक्षी, चलिए आपसे शुरुआत करते हैं। जरा ये बताइए कि मौसम के कितने रंग होते हैं? रंग मौसम की जानकार हैं आप। हुसैन, मौसम तो सर्द होता है, गर्म होता है, कभी सुहाना होता है, खुशगवार होता है, कभी बारिश होती है, लेकिन आप ये क्यों पूछ रहे हैं? चलिए इसकी वजह बता दूं। देखिए आजकल मौसम जो है वो लोगों को कंफ्यूज कर रहा है कि मौसम गर्मी का है, सर्दी का है क्या। सुबह शाम की सर्दी है, दिन में जबरदस्त गर्मी भी पड़ रही है। आलम यह है कि लोग दिन में पंखा चला रहे हैं, कई लोग तो अपनी गाड़ियों में सफर करते वक्त एसी ऑन कर रहे हैं और रात में उन्हें कंबल ओढ़ने की जरूरत भी पड़ रही है। वो मौसम का मिजाज आखिर समझ में उनके नहीं आ रहा कि आखिर हो क्या रहा है। और यही मौसम का जो मिजाज है इस वक्त का सर्द गर्म वाला, ये सेहत पर भारी पड़ रहा है। आज मौसम बड़ा बेईमान है। बात वही है। वजह यह है कि तेजी से बदलते टेम्परेचर से बढ़े सीजनल रोगों की चपेट में आकर हॉस्पिटल पहुंचने वाले मरीजों की तादाद 30% तक ज्योत्सना बढ़ गई है। और ये जो बेईमान मौसम का आपने जिक्र किया मीनाक्षी, सबसे ज्यादा फरवरी में बेईमान हो जाता है। वैसे दोपहर को तेज धूप और रात में बर्फीली हवा की वजह से फ्लू, खांसी, जुकाम, इंडाइजेशन, इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन जैसी खतरनाक बीमारियां लोगों को अपना शिकार बना रही हैं, तो बच के रहने की जरूरत है। लेकिन ये हो कैसे रहा है, इसके लिए सबको ये समझना जरूरी है कि लोग मौसम में जरा सी गर्मी महसूस करते ही स्वेटर, जर्सी उतार करके बिल्कुल से जो फेंक देते हैं और हवा के एक्सपोजर में आने से उन्हें तुरंत कोल्ड और कफ जकड़ लेता है। मतलब ये आती और जाती सर्दी से जो बड़े बुजुर्ग कहते थे बचना चाहिए, बहुत जरूरी है। अब दिन में गर्मी पड़ रही है तो जाहिर है कि पसीना भी निकलता है। इससे शरीर में पानी की कमी भी होती है और डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम भी हो रही है। बॉडी हाइड्रेट ना रहने पर फिर कमजोरी महसूस होती है और फिर बीमार भी पड़ने की संभावना बढ़ जाती है। और मीनाक्षी, इस मौसम में पानी भी हम लोग कम पीते हैं, इससे डाइजेस्टिव सिस्टम गड़बड़ाता है, कब्ज की शिकायत होने लगती है। तो पानी के इंटेक को बढ़ाइए। आपके कहने के बाद याद आया, आज भी मैंने केवल 2 गिलास ही पानी पिया और पीना था। और देखिए बीमारियों की बात तो हम कर ही रहे हैं, रोजाना ही करते हैं, लेकिन एक चीज और है कि जो इन बीमारियों से भी ज्यादा खतरनाक है और वो है लोगों का खुद ही डॉक्टर बन जाना। नीम हकीम खतरे जान। सर्दी, खांसी, जुकाम या बॉडी पेन होने पर लोग खुद ही दवा लेने लगते हैं और फिर उन्हें इसके साइड इफेक्ट्स भी झेलने पड़ते हैं। इसलिए तो आयुर्वेदिक उपचार सबसे बेस्ट है, क्योंकि इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है और साथ में योग को अगर शामिल कर लिया जाए तो फिर बीमार पड़ने की संभावना ही नहीं है और ना इलाज कराने के लिए बार बार डॉक्टर के चक्कर लगाने पड़ेंगे। तो चलिए बगैर वक्त गंवाए स्वामी जी के पास चलते हैं और उन्हीं से जानते हैं कि इस बेईमान मौसम से कैसे निपटना है। स्वामी जी प्रणाम, बहुत बहुत स्वागत है आपका। प्रणाम स्वामी जी। प्रणाम स्वामी जी। आज हमारे साथ ज्योत्सना जी, मीनाक्षी जी, प्रिया जी, सबसे छोटी योगिनी इधर भी है एक। क्या नाम है आपका? भाविका। भाविका। और इसका इंसुलिन था 17, अब इसका इंसुलिन 1 पर आ गया है। छोटी सी बाबू है, कितने साल की है? 4 साल की गुरुजी। 4 ही साल की है, लेकिन बड़ी खुश रहती है। कहाँ से आए हो आप? मनाली। कुल्लू मनाली के उससे उधर से आए। अरे राम। और अब पूरा योग करके ये अच्छी हो गई है। छोटी सी बाबू, कपालभाति करो। और इस उषा ने तो अपना यूट्रस का कैंसर अच्छा कर लिया। प्लेटलेट इसके कितने आ गए? लीवर तक पहुंच गया था मेरा, लीवर भी। और कोरोना प्लेटलेट मेरे 20,000 रह गए थे। और इसके नाक से, मुंह से और यूरिन से ब्लड जाता था, ब्लीडिंग होता था। ये इसलिए मैं बड़े एग्जांपल्स कुछ दे रहा हूँ। और इसने, केला ने तो और ही कमाल कर दिया। इसको डॉक्टर ने बोल दिया था 20 दिन जिएगी। कितने दिन पहले की बात है ये? 2 महीने पहले की 2 बात। महीने में इसने अपना ब्लड कैंसर 100% अच्छा कर दिया। ये बड़ी बात है। अब क्या हाल है तेरे? ठीक, ओके है। हाँ, हाँ। ये तो, और ये जो मौसमी आप बीमारी बताते ना, गैस, कब्ज, आदमी, इसको बचपन से मेरा बचपन से ही कब्ज था। स्वामी जी ने बताया था सब कलक्वाथ, और कहा कलक्वाथ पीने के लिए, उससे मेरा ठीक हो गया कब्ज। और ठीक कर लिया। इसके बेटे को भी गैस नहीं होगी, ठीक कर लिया। अद्वितीय राय है वो, अद्वितीय राय। और इसने तो, बाबा जी ने तो, ये तो गंगा में ही जाने वाला था। क्या नाम है?
गंगालाल शर्मा। गंगालाल गंगा में समाने वाला था, बच गया। इसका पीएससी कितना था? 28 से अब इस समय मतलब 58 दिन के उससे 1.401 रह गया। एक के ऊपर आ गया 28 से, जो 4 तक नॉर्मल होता है पीएससी। और ये भाई साहब का कितना था शुगर? खाली पेट 400 450 रहता था जी। और एलोपैथिक वाले मेरे से बोले इंसुलिन लेना शुरू कर दे, वहाँ लुटने पिटने क्या जाएगा, मगर मैं तो बाबा जी के पास जाऊंगा वहीं। अब कितनी है शुगर? अब 99 है जी आज। और इसका तो फैटी लिवर भी था। जी सर, लीवर सोराइसिस था, 40% सही हो गया है। और शुगर थी 50 यूनिट लगाते थे सर, आज 10 यूनिट लगा रहे हैं। छूट जाएगी थोड़े दिनों में। 6 महीना पहले फैटी लिवर डिटेक्ट हुआ था, तो मैंने अनुलोम विलोम प्राणायाम कर करके कम किया, कपाल भारती भी किया और लीवो किट खाया। तो ये मैं कुछ एग्जांपल इसलिए देता हूं कि जो हम यह उपाय बताते हैं, ये खाली कोई एडवेंचर प्रोग्राम नहीं है, ये कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं है, ये खाली एक शो नहीं है। ये जल नीति, सूत्र नीति और ये जो है नस्य, ये सब करो बच्चों। ये जो कर रहे हैं बच्चे, ये जो दिखाते, अब ये घर घर तक होने लग गई है ये प्रक्रिया। जल नीति, सूत्र नीति, कुंजर, नस्य, अब घर घर में लोग कर रहे हैं। और इससे ये जो जितने भी मौसम के दुष्प्रभाव है ना, वो शुद्धिकरण के द्वारा दूर होते हैं। तो घर में शुद्धिकरण करना है तो आप भी जल नीति, सूत्र नीति घर में ही कीजिए। और सुबह उठ करके ताड़ासन से अपने योग। स्वामी जी देखिए, शुद्धिकरण भी करना है और खुद को इस बेईमान मौसम से भी बचाना है। तो जैसा कि हमने शुरुआत में ही बताया कि लोग बड़ा कंफ्यूज हैं स्वामी जी कि आजकल मौसम किसका है, सर्दियों का है, गर्मियों का है, या कैसा मौसम है। और इस वजह से लोग बहुत सारे सीजनल बीमारियों की चपेट में आ रहे हैं। तो जो अलग अलग बीमारियां, हम उस पर बात करेंगे एक एक करके, लेकिन सबसे पहले इम्यूनिटी को मजबूत बनाने वाले योगाभ्यास जो हैं 5 रामबाण, वो आप करवा दी, क्योंकि अगर इम्यूनिटी मजबूत रहेगी तो मौसम की मार भी आसानी से झेली जा सकती है, उससे निपटा जा सकता है। फिर एक एक करके हम रोगों की बात कर लेंगे। तो पहले तो थोड़ा सा ताड़ासन, तिर्यक ताड़ासन कर लें। ये थोड़ा सा सूक्ष्म व्यायाम कर लें। और ताड़ासन, तिर्यक ताड़ासन के बाद में कम से कम 2 यौगिक जॉगिंग के अभ्यास कर लें। यौगिक जॉगिंग 1 और ये 2, कम से कम ये 2 अभ्यास कर लें। सूक्ष्म व्यायाम के साथ साथ जो कर सके वो सूर्य नमस्कार भी कर लें। इधर तो पानी पी करके नली से पानी निकालते हैं, लोगों को बड़ा आश्चर्य लगता है कि ये कैसे होता है। ये भी एक प्रक्रिया है, दंड धोती इसको बोलते हैं। लंबे लंबे श्वासों के साथ सूर्य नमस्कार करें। बाकी जो अधिक न कर सके तो कम से कम भस्त्रिका और कपाल भाती कर करके ही ब्लड कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर, यूट्रस, ओवरी का कैंसर, ये सारे लाइव एग्जाम्पल्स। और ये तो उषा का तो वजन भी 30 किलो आ गया था, तो सामने बैठी हुई है, अब 50 किलो हो गया, जैसे कल शिवम का मैंने बताया था। ऐसे ये जिनको इम्यूनिटी बढ़ानी है, वजन बढ़ाना है, वो भी सूर्य नमस्कार भी करें। और आसनों के तौर पर ये त्रिकोणासन, ऐसे कोणासन, ऐसे ये पादहस्तासन, ऐसे। और एक है बहुत ही जबरदस्त, चलो उल्टे लेट जाओ सभी, भुजंगासन। ये कर इम्यूनिटी के लिए बेस्ट है ये सब। इसे मैंने ये 5 मिनट तक करवा दिया है। 5 मिनट जो भुजंगासन कर लेगा उसकी सुपर डुपर इम्यूनिटी रहेगी। और इम्यूनोग्रिट पाउडर या इम्यूनोग्रिट वटी, इम्यूनोग्रिट गोल्ड, बहुत ही जबरदस्त चीज है। ये ऐसी औषधि है जिससे इतनी जबरदस्त इम्यूनिटी बढ़ जाती है। सर्दी, जुकाम, कफ, कोल्ड, वायरल, बहुत तरह की प्रॉब्लम होती है ना, इससे सब बच जाते हैं। बाकी तो वात, पित्त, कफ दोषों के लिए वात दोषों के लिए बस्ती, पित्त दोषों के लिए कुंजर, और कफ दोषों के लिए नस्य। ये जल नीति, सूत्र नीति से लेकर शंख प्रक्षालन से लेकर के सारी चीजें हम इसलिए दिखाते बताते हैं कि अब घर घर तक हम चाहते हैं कि योग के साथ योगासन, प्राणायाम, ध्यान के साथ साथ ये जल नीति, सूत्र नीति, शंख प्रक्षालन, ये बस्ती, मेडिकेटेड एनिमा, ये उपवास, ये उपासना, मेडिकेटेड वाटर, मेडिकेटेड फूड,
छोटे छोटे काढ़े उकाले ये सब चीजें करके लोग अपने घरों में ही रह करके भी स्वस्थ हो सकते हैं। और अपने घरों में जो होम रेमेडी है, अब जैसे सब्जी उबाल के खा लो, ये जो आपने बोला ना कि ये रंग बदल रहा है मौसम, तो सब तरंगी सब्जियां हमने यहाँ रखी हुई है। तो फ्रूट्स खाएं, अलग अलग प्रकार की शाक सब्जियां खाएं, इससे अपनी इम्यूनिटी बढ़ाएं। जितनी भी नेचुरल चीजें हैं, दूध दही छाछ मक्खन बटर से लेकर के पनीर तक, हमने ये कोई सेल के लिए नहीं रखा हुआ, कोई सजावट के लिए नहीं रखा हुआ, डिस्प्ले के लिए नहीं रखा हुआ। घरों में आप नेचुरल चीजों को अपनाइए। इसके लिए आज हमने पूरा ये कार्यक्रम रखा हुआ है। ये 100 बार तक करवा देते हम, 2 मिनट लगते हैं मुझे तो हुसैन भाई इसको करने में से। ये वाला कार्यक्रम स्वामी जी जोरदार है। मैं तो एक श्वास में 25 से 50 बार और 2 से 4 श्वासों में 100 बार ऐसे कर लेता हूँ। जी मेरे भाई, अब स्वामी जी जरा एक एक करके कुछ अलग अलग बीमारियों पर भी बात करते हैं। योगाभ्यास आप करवाते रहिए। स्वामी जी, बदलते मौसम से होने वाली 7 बीमारियां हैं जिस पर एक एक करके हम बात करेंगे, और सबसे कॉमन जो है वो है सर्दी खांसी और जुकाम। दिन में गर्मी रात में सर्दी, इसको लेकर लोग चूंकि कंफ्यूज हैं तो वो कपड़े सही ढंग से पहन नहीं रहे, और इसकी वजह से कई बार पंखा चला रहे हैं, कई लोग एसी का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, कुछ लोग कोल्ड ड्रिंक्स पीने लगे हैं ठंडी ठंडी आजकल, और रात में कंबल ओढ़ने की ज़रूरत पड़ रही है। तो सर्दी जुकाम बुखार इस वक्त बहुत आम है। कोल्ड कफ फीवर से छुटकारा कैसे मिलेगा, ये बताइए जरा। जो रोज शंखनाद करेगा उसको सर्दी जुकाम कफ कोल्ड नहीं होगा। बाकी बच्चों के लिए शिला तुलसी, बड़ों के लिए शिलाजीत, ये कंठामृत, स्वासारी, ब्रोनकोम, और दूध में हल्दी शिलाजीत का च्यवनप्राश आदि का सेवन कर लेते हैं। ऐसे ही 100 ग्राम बादाम, 20 ग्राम काली मिर्च, 50 ग्राम खांड पाउडर करके 1 चम्मच खा लें, उसी से सर्दी जुकाम कफ कोल्ड ठीक हो जाता है। हल्दी अदरक का रस शहद में मिला करके ले लें, त्रिकुटा ले लें, सीतोपलादी ले लें, स्वासारी पाउडर ले लें, शहद के साथ 1-2 ग्राम चाट लें, और ये भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम ये 5-5 मिनट ही कर लें, और ये गोमुखासन, भुजंगासन भी बड़ा जबरदस्त लाभ करता है जो अभी हम कर रहे थे। तो सर्दी जुकाम कफ कोल्ड का परमानेंट सॉल्यूशन है जो अभी हमने बताया। अच्छा स्वामी जी, इसमें खाने के बाद हम ब्रोनकोम दे देते हैं, और जिनको बहुत भयंकर सर्दी जुकाम कफ कोल्ड और क्रोनिक अस्थमा, लंग फाइब्रोसिस, सार्कोडाइसिस, लंग ट्रांसप्लांट करने के लिए जिनको बोला हुआ था उनको भी ठीक किया मेरे भाई हुसैन हमने। ये साधारण बातें नहीं है, जो पूरी दुनिया में असंभव बोला जाता है उसी को हमने संभव किया। लोग कहते हैं इंसुलिन बंद नहीं होता, लोग कहते हैं इनहेलर छूटता ही नहीं, लोग कहते हैं पेन किलर, स्टीराइड, और ये जिंदगी भर के लिए दवा गोली लोग खाते रहते हैं। हम रोग मुक्त करते हैं पहले और फिर दवा मुक्त करते हैं, और आप प्रकृति के सहारे जिए और सारी विकृतियों को मिटाइए। कुछ कह रहे थे हुसैन भैया? स्वामी जी, मैं ये कह रहा था कि सर्दी जुकाम खांसी के साथ साथ गले में बहुत लोगों को दिक्कत हो रही, बहुत गला दुख रहा है, पानी इनहेल करने में भी लोगों को दिक्कत हो रही है, और कुछ केसेस में सांस की बात करते करते पानी को सॉलो करने में, पानी को निगलने में भी दिक्कत लोगों को हो रही है। और कई लोग ये भी शिकायत कर रहे हैं स्वामी जी कि खांसते वक्त, सिंपल सा उपाय है। एक चीज और स्वामी जी, इसमें खांसते वक्त कुछ लोगों को ब्लड आ जा रहा है, ये क्या चीज है? ये कोई चिंता की बात है बहुत ज्यादा? हाँ चलो, इनका सबका समाधान बता देता हूं। एक तो खांसी के लिए, एक तो ये पॉइंट दबाएं, खांसी नहीं आएगी, यहां से और यहां से थोड़ा दबा लेना। और ये जो वस्त्र धोती वाला प्रयोग है ये बहुत सोच समझ करके करना है जो बच्चा कर रहा है। ये 20-25 फीट लंबा जो है वस्त्र निकाल देते हैं और उसको निकालते हैं, ये बड़ा मामला गंभीर है, ये प्रशिक्षण में ही करना चाहिए। खैर, जिनको बहुत ज़्यादा गला में खराश रहता है ना, तो कंठामृत, लवंग आदि, खदरे आदि वटिका से जो है चूसनी चाहिए। 100 ग्राम एलोवेरा, 100 ग्राम एलोवेरा, 20 ग्राम कच्ची हल्दी, और उसमें 20 ग्राम 10-20 ग्राम अमरूद के पत्ते डाल लें, इसको क्रश कर लें और थोड़ा सा अच्छे से क्रश करके फिर इसको गरम पानी जो सुहाता उसमें थोड़ा सेंधा नमक डाल के उसके गरारे कर लें। कितना ही गला खराब हो, जिनकी जरा सी भी आवाज नहीं निकल रही थी वो एकदम शेर की तरह दहाड़ने लग जाते। ये प्रयोग मैंने हजारों लाखों लोगों पर किया है
और ये दोनों हाथों में पॉइंट, दोनों पैरों में पॉइंट। तो बस ये इतना सा प्रयोग कर लेते हैं, इसी से कफ कोल्ड पूरे दूर हो जाते हैं। दही, छाछ, नींबू चाट, टमाटर, खट्टी चीजें और ये जो जंक फूड, फास्ट फूड, कोल्ड ड्रिंक, सॉफ्ट ड्रिंक, ये सारा का सारा झमेला है, ये गले का घोटाला है, ये तो बंद करना ही पड़ेगा। देखो, गुनगुना पानी पिए, ये थोड़ा थोड़ा तो हमें अपने आदतों में चेंज करना पड़ेगा। मैंने देखा पूरे जापान में, पूरे कोरिया में लोग, यहाँ तक कि चाइना में भी गुनगुना ही पानी पीते हैं, अलग अलग प्रकार के हर्बल टी के नाम पर कुछ ना कुछ पीते रहते हैं। तो हम लोग अपनी चीजों को ठीक करे हुए, नशे भी बड़ा जबरदस्त है इसमें। अणु तेल का नशे कर लें, सरसों के तेल का कर लें, जिनकी नाजुक प्रकृति है बादाम रोगन का करने, और बहुत क्रोनिक कफ है तो फिर ज्योतिषमती का नशे करवा रहे हैं। हम लोगों ने तो स्वामी जी कुछ ज्यादा ही ठीक कर लिया है, फ्रिज से ठंडी बोतल निकाली और गटक गए। अच्छा स्वामी जी, सीजनल रोगों में जो अगला नंबर आता है वो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन का। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन से कैसे लड़ा जाए, क्या वो उपाय हैं जो इससे हमें बचा सकते हैं, और कौन कौन सी सावधानियां हैं जो बरतनी चाहिए? देखो, अलग अलग प्रकार के बैक्टीरियल, वायरल और फंगल जो इन्फेक्शन होते हैं, ये उससे लड़ने के लिए आपको चाहिए अच्छी इम्यूनिटी। और इसीलिए हमने गिलोय, अश्वगंधा, शिलाजीत और फिर ये इम्यूनोग्रिड जिसकी मैं बात करता हूँ बार बार, ये जीवक, ऋष्वक, रिद्धि, विद्धि, मेधा, महमेधा, काकोली, क्षीर काकोली, अश्वगंधा, शतावर, बिदारी कंद, वराही कंद और फिर बला, गिलोय, ये सब जो है ना इम्यूनिटी बढ़ाने वाले, इसलिए इम्यूनिटी ग्रिड पाउडर, इम्यूनोग्रिड वटी की मैंने बात की। तो सबसे अच्छा बिल्कुल सिंपल सा अश्वगंधा वटी, अश्वगंधा एस्ट्रोशिला कैप्सूल, गिलोय का काढ़ा या गिलोय घनवटी एडवांस, ये चीज़ें लेकर के बैक्टीरिया, वायरल, फंगल सभी इन्फेक्शन से बच जाते हैं। जो लंग के ऊपर ज़्यादा असर आता है, इसके लिए मैंने देखा स्वासारी और ब्रोनकोम की तरह, कर्क्यूमिन गोल्ड की तरह एक और नई औषधि हमने बनाई काकड़ा सिंगी से, ओरोग्रिट। ये हमारे ओरा को, हमारे इम्यूनिटी को और खास करके कैंसर के खिलाफ जो लड़ने वाली हमारी इम्यूनिटी है, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस के खिलाफ लड़ने वाली जो हमारी इम्यूनिटी है, किसी भी प्रकार के बैक्टीरिया, वायरस और फंगस को एकदम से खत्म करने के लिए सबसे अच्छी है काकड़ा सिंगी। उसके या तो काढ़ा पिए, नहीं तो ओरोग्रिट वटी खा ले। और योगाभ्यास तो करना ही करना है, जो हम बता रहे हैं अलग अलग प्रकार का योगाभ्यास, जो जितना कर सके, कम से कम 5 आसन, 5 प्राणायाम जरूर कर लें साथ में। और किसी ने गिलोय एलोवेरा और आजकल तो मौसम है आंवला एलोवेरा गिलोय तीनों चीजें ले ली, फिर तो मतलब ही नहीं है किसी भी प्रकार के कोई बैक्टीरियल, वायरल और फंगल इन्फेक्शन का। ये पेट तक चला जाता है ना, तो आंतों में सूजन हो जाती है। उसके लिए खूब कुला मुनक्का अंजीर हमें यहाँ अपने सामने रखा हुआ है, खूब कुला मुनक्का अंजीर। अब तो फीवर के लिए हमने फीवोग्रिट और टाइफाइड के लिए टाइफोग्रिट नई औषधि बना दी है, 1 महीने के बाद मिलेगी पूरे देश को। एक प्रोसेस है लंबा, रेडीमेड भी हमने तैयार कर दिया जी। तो ये किसी भी प्रकार का जो इन्फेक्शन है उसको लड़ने के लिए अपनी इम्यूनिटी को तो बढ़ाना ही पड़ेगा, और योग प्राणायाम से और सात्विक आहार से वो बढ़ी जाती है। ज्योत्सना जी, स्वामी जी, अब एक और विषय शामिल करते हैं। ये जो सर्द गर्म मौसम है, उससे एक और बीमारी है जो बहुत परेशान करती है, वो है इनडाइजेशन। इस मौसम में शरीर में पानी की कमी से डिहाइड्रेशन होता है, पानी कम लोग पीते हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम पर सीधा असर पड़ता है और कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत बढ़ जाती है। शरीर में पानी की कमी को तो पानी से ही पूरा किया जा सकता है, लेकिन पाचन तंत्र को दुरुस्त कैसे करें, ये समझाएं। हाँ, कल्पना राय जी, जिसको बचपन से कॉन्स्टिपेशन था, माँ ने बताया, और उसका जो है बालक भी है पीछे अद्वितीय राय, उसको क्योंकि माँ को थी इसलिए बच्चे को भी डाइजेशन की प्रॉब्लम हो गई। सर्वकल्प कायाकल्प का काढ़ा पी करके ठीक कर लिया माँ ने अपना। और ये मंडूकासन और योग मुद्रासन जो अभी मैं कर रहा हूँ, ये पाचन तंत्र के लिए रामबाण है। तो काढ़ा पीना हो तो सर्वकल्प कायाकल्प, और घर का उपाय करना हो तो देखो मेरे दाहिनी तरफ ये जो रखा हुआ है ना, जीरा, धनिया, सौंफ, मेथी, अजवाइन, इसका पानी पी ले, या हरड़, बहेड़ा, आंवला, ये भी रखा हुआ हमने, इसको त्रिफला कहते, रात को 1 चम्मच इसका ले ले। ये काकड़ा सिंगी भी आगे रखा हुआ है जो मैं बता रहा था, ये गूगल और जो है दिव्यश्री के बगल में, ये लंग के एलो जैसे
फेफड़े के कोशिकाएं होते हैं, एल्वोलाइज बोलते हैं उनको, उन जैसा ही दिखता है देखने में। तो जिनको पेट खराब रहता है रात को त्रिफला ले लिया करे थोड़ी मात्रा में। या आशा वरिष्ठों में पेट में सूजन है और कब्ज भी है तो पुनर्नवारिष्ठ और साथ में अभयारिष्ठ और ले ले तो आंतों की सूजन और कब्ज दोनों दूर हो जाएंगी। यदि कोलाइटिस आईबीएस है तो फिर कुटजारिष्ठ ले लें। भूख नहीं लग रही तो द्राक्षासव ले लें या कुमारियासव ले लें। खून भी कम हो गया है तो लोहासव ले लें। ये हमारे सदियों से प्रयोग होता है। रेडीमेड रामबाण औषधि है पाचन के लिए। ये अनेक उपाय हम इसलिए बता रहे हैं। लिवोग्रिट, जिसको हमने पूरा क्लिनिकल कंट्रोल ट्रायल बेस्ड मेडिसिन के रूप में तैयार किया, सेलेंट ट्रायल, एनिमल ट्रायल, ह्यूमन ट्रायल, सब में फैटी लिवर, लिवर सिरोसिस, जितने भी पाचन तंत्र के रोग हैं, हेपेटाइटिस से लेकर के कॉन्स्टिपेशन, कोलाइटिस, गैस, एसिडिटी से लेकर के सबको ठीक किया है। तो लिवोग्रिट ले लें, एक ही औषधि लेनी है तो इतने से ही ठीक हो जाता है। मिट्टी पट्टी पेट पर कराते हैं, उससे भी पेट ठीक होता है। हम सुबह सुबह लौकी पिलाते हैं, उससे भी पेट ठीक होता है। और सलाद आदि, फ्रूट सलाद, आज फ्रूट सलाद बनाने वाले बताने वाले, फ्रूट्स खाएं, अनार खाएं, सेव खाएं सुबह खाली पेट। और डाइजेशन की प्रॉब्लम रह ही नहीं सकती। हाँ, रित भूख, हित भूख, मित भूख होना पड़ेगा। वात पित्त प्रकृति अपने गुण शरीर के अंदर दोष, अब उसके अनुसार आपको अपने आहार का चयन करना पड़ेगा। युक्त आहार विहार से युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नाव भूत से योगो भवति दुखा। इतना कर लेंगे तो फिर डाइजेशन की कोई प्रॉब्लम रहेगी नहीं। मंडूक आसन बहुत सरल है, वक्रासन भी बहुत सरल है, अर्धमत्स्येंद्रासन थोड़ा कठिन है, लेकिन आप तो अभी ये भी सब करने लग गई हो। और एक पवन मुक्तासन, अगला विषय आप सम्मिलित कर लो। अगला विषय स्वामी जी बड़ा खास है। कर दिया हमने सबका, गैस बने तो हुसैन के लिए एकदम परफेक्ट है। खूबसूरती से जुड़ा हुआ सवाल हुसैन पूछना चाहते हैं, पूछिए हुसैन। तीन सुंदरियां यहाँ हैं और बहुत ही सुंदर स्वामी रामदेव दूसरी तरफ हैं। और स्वामी जी तो सुंदरता पे भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ये मौसम जो है ये खूबसूरती पर भी असर डाल रहा है। खुश्क हवा की वजह से स्किन जो है वो ड्राई हो रही है। पसीने से स्किन पर जमने से, पसीना जो स्किन पर जम रहा है उससे इन्फेक्शन जो है, फंगल इन्फेक्शन, उसका भी खतरा है। तो ऐसे में इस फंगल इन्फेक्शन से स्किन को बचाना भी बहुत ज़रूरी है। और थोड़ी सी कुछ और बातें बता दीजिए जिससे सुंदरता जो है और निखरे बनी रहे। देखो, एलोवेरा पियो, एलोवेरा का जूस, और हो सके तो आंवला एलोवेरा के लो, तीनों ही पी लो। जैसे अद्वितीय राय ने बताया कि उसको पेट भी गड़बड़ था, वो भी ठीक हो गया, स्किन भी अच्छी हो गई। तो एलोवेरा अकेला पीने से और एलोवेरा जेल लगाने से इससे भी खूबसूरती अच्छी होती है। दूसरी, कायाकल्प काढ़ा पीने से और कायाकल्प तेल लगाने से, एक हमने दिव्य तैलम लगाया और दिव्य तैलम के दिव्य कैप्सूल हमने बनाए, उससे भी ये सारी स्किन की प्रॉब्लम अच्छी होती है। कई उपाय बता रहा हूँ। गोधन, अर्क और नीम की गोली से भी, एक एक बीमारी के मैं 5-5, 10-10 उपाय इसलिए बता देता हूँ, कोई भी एक उपाय करेंगे उसी से ठीक हो जाएंगे। गोधन, अर्क और नीम की गोली खाने से भी सभी प्रकार के स्किन के फंगल इन्फेक्शंस और कई तरह के स्किन के जो उपद्रव हैं जिससे कि आदमी बदसूरत दिखने लगता है, वो सब ठीक हो जाते हैं। फिर डर्माग्रिट, कायाकल्प, आरोग्यवटी या आरोग्यवर्धिनी, ये पेट को भी अच्छा करती है, स्किन को भी। सोरोग्रिट, सोराइसिस होने पर। मिलिनोग्रिट, और ज्यादा सफेद दाग आदि होने पर। और मैंने तो देखा किसी का पूरा चेहरा ही भर जाता है तो उसके ऊपर हम लगा देते हैं कांति लेप। कांति लेप लगाने से, और मुल्तानी मिट्टी, उसमें थोड़ा हल्दी, थोड़ा एलोवेरा, थोड़ा सा हरे पत्ते मेहंदी के, मेहंदी, एलोवेरा, हल्दी, नीम, ये सब मिला करके, और थोड़ा सुहागा भी मिला देते हैं उसमें ये। और एलोवेरा का जूस ज़्यादा ले लिया, उसी में भिगो दिया उसको, मुल्तानी मिट्टी को। यदि ये प्रोसेस 2-4 घंटा पहले भिगो देते हैं ना तो बहुत अच्छा, एकदम बहुत फर्स्ट क्लास फेस पैक तैयार हो जाता है। इसको फेस से लेकर के पूरी बॉडी में कहीं भी लगाया जा सकता है। इसका बड़ा ज़बरदस्त रिजल्ट आता है, पूरे खूबसूरत बन जाते हैं। सर्वांगासन, शीर्षासन करने से पूरा डाइजेशन से लेकर के, अरे इधर तो मैंने देखा है गुलाब के फूल इसकी तरह खिल उठेंगे। और मैं भी गुलाब का फूल हूँ, क्योंकि मेरी तो पूजा माता जी का नाम ही गुलाब देवी है। तो गुलाब के फूल की तरह ऐसे खूबसूरती
निखर आएगी। खाली ये छोटे छोटे उपाय बताइए, इन्हीं से मेरे भाई हुसैन जी और आप और सब हमारी ये श्रद्धामयी बहनें तो बहुत ही खूबसूरत है। योग से स्वास्थ्य मिलता है, सुंदरता भी मिलती है। दोनों स्वामी का जी भी एक आपने साथ गुलाब होता का है। नाम लिया, आपके कैमरामैन ने गुलाब को बहुत करीब से दिखा दिया। मतलब आप जो कह रहे हैं सब कुछ फॉलो हो रहा है जबरदस्त तरीके से। अच्छा स्वामी जी देखिए, इस मौसम में लोग जरा सी गर्मी होते ही ठंडे पानी का इस्तेमाल भी शुरू कर देते हैं। अब इससे गले में खराश की दिक्कत काफ़ी हो जाती है, टॉन्सिल्स भी लोगों के बढ़ जाते हैं और जाहिर है ये समस्या भी लोगों को परेशान करी। तो टॉन्सिल की दिक्कत को भी कैसे दूर करना बता दें आप। आपको यदि गर्मी लगे ना तो आप ठंडा पानी और फ्रिज का पानी तो कतई मत पिए। इसके लिए हमने घड़े का पानी का एक दिन पूरा सेशन भी रखा था। शीतली करें, शीतकारी करें। टॉन्सिल हो जाए तो यज्ञ की भस्म उसको गले में अंगूठी से लगा करके पूजा माता जी ठीक किया करती थी बच्चों के टॉन्सिल। दूसरी बात, बहेड़ा, हरड़ बहेड़ा, आंवले में बहेड़ा है ना, ये बहेड़ा का पाउडर करके और इसको शहद से चाट लेते हैं, इससे टॉन्सिल ठीक हो जाते हैं। सौंठ, पीपल, काली मिर्च, इसको त्रिकोटा कहते हैं, उसको भी चाटते, उससे टॉन्सिल ठीक हो जाते हैं। बबूल की दातुन करके बबूल का जो छिलका है उसको चूस लेते हैं, उसको कस अंदर पी लेते हैं, या बबूल के छिलकों को उबाल करके उससे गरारा कर लेते हैं, उससे भी टॉन्सिल अच्छे हो जाते हैं। टॉन्सिल को अंदर से अच्छा करने के लिए कफ के कारण से ही बढ़ता है, तो ये ज्योतिस्मति और अणु तेल बराबर डाल के उससे नसें करवा दें, खाली पेट श्वासारी और खाने के बाद ब्रोनकोम दे दे, और फिर ये कंठामृत, खदरादी, लंगवादी बेटी चुसवा देती है। इसमें सबसे ज्यादा फायदा करती है खदरादी बेटी, पूरे टॉन्सिल एकदम फर्स्ट क्लास है। ऐसे मेरा आज से करीब 30-35 साल पहले एक बार गला बैठा था, उसके बाद मैं लाखों घंटे बोल चुका हूं, गला एकदम टनाटन रहता है, कभी कोई मतलब ही नहीं। तो मैंने पहले तो काली मिर्च, मुलैठी, मिश्री, इसको थोड़ा चूसने का शुरू किया, और बाद में तो मैंने सिंहासन ही शुरू कर दिया। ऐसे ये सिंहासन करते हैं, थोड़ा एक कपालभाति करते करते पॉइंट दबा लेते हैं, और टॉन्सिल का नामो निशा भी नहीं रहता, गला एकदम टनाटन रहता है। ये मेरे जाने के बाद भी सदियों तक भी किसी ने सुरक्षित रखा, तो लोग टेस्ट कर लेंगे कि ये तो हजारों साल तक गला अच्छा रह सकता है कि योगी का, जैसे लता जी का गला अंत तक अच्छा रहा था। वो भी योग करती थी, बहुत प्रेम था हमारा, मैं बात करता रहता था उनसे। एक बार स्वामी जी आप बता रहे हैं आपका गला बैठा, उसके बाद जब आपने उसको खड़ा किया है तो वो अब खड़ा ही खड़ा रहेगा सारी जिंदगी, क्योंकि आपने उसको योग की ताकत दी है। तो ऐसे और लोगों को योग करके अपने गले को जो है कभी बैठने नहीं देना चाहिए। अच्छा स्वामी जी देखिए, बड़े बुजुर्ग जो हैं और जो छोटे बच्चे हैं उनके लिए मौसम थोड़ा ज़्यादा खतरनाक है। निमोनिया का खतरा भी काफ़ी रहता है इस मौसम में, तो ज़रा निमोनिया का उपचार क्या ये भी बता दें। निमोनिया का रेडीमेड तो है, स्वासारी गोल्ड एक कैप्सूल ले लें। निमोनिया, डबल निमोनिया बोलते हैं, वो भी ठीक हो जाता है। शास्त्रीय औषधियाँ बताता हूँ, त्रिकुटा या सीतोपलादी, दोनों में से कोई भी एक 20 ग्राम ले लें, उसमें 2-3 ग्राम स्वर्ण वसंत मालती मिला दें, अभ्रक भस्म मिला दें 5 ग्राम, या सहस्रपुटी हो तो 1 ही ग्राम बहुत। इसको शहद के साथ चटा देते हैं, और शिला तुलसी, जब भी पानी पिए तो शिला तुलसी डाल के पिए, या दिव्य पेय वाला ही पानी पिए, स्वासारी का काढ़ा ही पिए। ये स्वासारी और ये सब हम जो है सारे दिव्य पेय, ये सब देश को हमने उपलब्ध कराया है। मुलैठी, गिलोय, ये काढ़े इसलिए हमने उपलब्ध कराए, और फिर ज़्यादा ही गड़बड़ हो जाता है तो फिर बहुत तरह के काढ़े हम देते हैं, स्वासारी, गिलोय, मेधा, ज्वरनाशक, सरकट, कायकल्प, ये काढ़े पिलाते हैं। तो टाइफाइड के लिए जब भी उनको पानी पीना है ना, जिनको भी गले में जो डबल निमोनिया हो जाता है, छाती में पूरा कफ जम जाता है और पूरा पानी भर जाता है, बहुत बुरी हालत हो जाती है, तो वो स्वासारी का काढ़ा पिए या तो दिव्य पेय पिए, और जो मैंने उपाय बताए उसको अपना ले, और थोड़े दिन के लिए दूध, दही, छाछ, घी, तेल ये सब बंद कर दें, बस इतने से ठीक हो जाएंगे। और प्राणायाम जरूर करें स्वामी जी, क्योंकि प्राणायाम का आपने जिक्र कर ही लिया है तो जी, तो मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि सीजनल रोगों पर यौगिक स्ट्राइक कैसे करनी है, ये तो आपने बताया, पूरा पैकेज समझाया, लेकिन बदलते मौसम की बीमारियों पर प्राणायाम से कैसे प्रहार करें, और कौन कौन से प्राणायाम कितनी देर के लिए करें,
ये भी सिलसिलेवार तरीके से बता दीजिए। ये बहुत वाजिब आपका प्रश्न है और इसका 100% सटीक समाधान है सब रोगों का प्राणायाम। अपने शरीर पर, इंद्रियों पर, मन पर हम नियंत्रण करना सीखें। हम शरीर, इंद्रियों, मन के गुलाम नहीं, हम खाने पीने की चीज़ों के गुलाम नहीं, हम दूसरी और दुनिया की तमाम तरह की चीज़ें उसकी पराधीनता में, उनकी दासता में, गुलामी में जीने वाले इंसान नहीं। प्राण के ऊपर जिसने विजय पाली ना, वो अपनी सर्दी, गर्मी, भूख, प्यास, मान, अपमान, शरीर, इंद्रियों, मन, अपने पिंड पर आत्म विजेता होकर को विश्व विजेता हो सकता है। प्राण पर विजय पाले, प्राण पर जिसने विजय पाली वो सब पर विजय पा सकता है। प्राण को सबसे बड़ी शक्ति कहा है। प्राण चल रहा है तो जीवन है, प्राण खत्म तो जीवन खत्म। जीव प्राण धारण। महर्षि पाणिनि ने जो धातु प्रत्यय के द्वारा शब्द की निष्पत्ति की जो प्रक्रिया है व्याकरण में, जीवन का अर्थ ही प्राण है। लंबा श्वास ले और छोड़े, भस्त्रिका करें। इसका सीधा असर रेस्पिरेटरी सिस्टम पर। ये 2-3 सेकंड में लेना, बहुत कमजोर है तो 5 सेकंड तक जा सकते हैं। 1-2 सेकंड से लेके 5 सेकंड में लेना और छोड़ना। और जो मजबूत है वे 1 सेकंड में लेना, 1 सेकंड में छोड़ना। ये भस्त्रिका रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए। फिर ये तो श्वसन तंत्र के लिए हुआ। पाचन तंत्र के लिए कपालभाति। लिवर, स्प्लीन, इंटेस्टाइन, पेनक्रियाज, यूट्रस, ओवरी, प्रोस्टेट सब एक साथ इंटरनल ऑर्गन्स, जो वाइटल ऑर्गन्स है पूरे बॉडी के, वो एक्टिवेट हो जाते हैं कपालभाति से 1 सेकंड में एक बार। तो श्वसन तंत्र, पाचन तंत्र, फिर प्रतिरक्षा तंत्र, पूरे शरीर, नाड़ी तंत्र, 37 ट्रिलियन सेल्स, एक सेल में 37 ट्रिलियन सेल्स, 37 सेल्स, और उनके सेल से फिर टिश्यू से, ऑर्गन से समरा पूरा सिस्टम। इसको अच्छा करना है तो ये अनुलोम विलोम। फिर तनाव से मुक्त होकर के, आत्मा से युक्त होकर के आपको पूरा सहज योग, सहज ध्यान, सहज समाधि में जीना है तो भ्रामरी उद्गीत। तो ये जो सीक्वेंस है ना भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम, भ्रामरी उद्गीत का, 5 सेकंड में लेना, 5 सेकंड में छोड़ना, ये बड़ा जबरदस्त है। तो भ्रामरी उद्गीत तो आप कर लीजिए उधर, ज्योत्सना जी, पूजा जी, प्रिया जी, सब योगिनी हो गई अब हमारी बहन मीनाक्षी जी। और फिर भ्रामरी उद्गीत के साथ साथ जिनसे बन पाए ना, ये बाह्य प्राणायाम भी ऊर्ध्वरेता होने के लिए, पाचन तंत्र के लिए बड़ा जबरदस्त है। जिन लड़कों को नाइट फॉल होता है और बेटियों को जिनको वाइट डिस्चार्ज और मंथली की दिक्कतें होती हैं उनके लिए भी, जिनको यूट्रस प्रोलैप्स की प्रॉब्लम है, एनस बाहर निकलता है उनके लिए भी, और जो जवानी में गलतियां करते हैं उनके लिए भी। अच्छा स्वामी जी, देखिए प्रिया जब से आपके साथ जुड़ी हैं, योग प्रिया हो गई, और इसके बाद लंबे वक्त के बाद कल वो वापस लौटी हैं, जीवन में भी योग करके लौटी हैं। तो आपने शुभकामनाएं, उनको कल मिस हो गई थी, आज आप शुभकामनाएं दे सकते हैं उन्हें, आशीर्वाद और शुभकामनाएं। बहुत बहुत आशीर्वाद उनके लिए। चलिए अब स्वामी जी इस सवालों के सिलसिले की शुरुआत करते हैं, और पहला सवाल अनु पाठक का है। उनकी माता जी 60 साल की हैं और अपने पैरों पर उनको खड़े होने में दिक्कत हो रही है, और जब वो खड़े होने की कोशिश करती तो पूरा शरीर कांपने लगता है। डॉक्टर्स कह रहे हैं कि पैरों में 90% ताकत घट गई है और घुटने खराब हो चुके हैं। तो अब क्या किया जाए स्वामी जी कि वो अपने पैरों पर खड़ी हो सकें, अपने कामकाज कर सकें? तो ये अनु पाठक से लेकर के बहुतों की प्रॉब्लम है। यहाँ पर भी बहुत माताएं आप देख रहे हो, ठाड़ी ठाड़ी तगड़ी तगड़ी इधर बैठी हुई है। लंगड़ी लूली आई हुई थी, अब थोड़ा चलने लग गई है, मुस्कुरा रही है। तो अनु पाठक की माँ को भी हम खड़ा कर देंगे जो लड़खड़ा रही है। तो उसके लिए एक तो उनको न्यूरोग्रिड लेना है। जिनको भी ये लड़खड़ाहट होती है हाथों में, पैरों में, पूरे ब्रेन, नर्वस सिस्टम में, नाड़ी तंत्र कमजोर पड़ जाता है, तो न्यूरोग्रिड, खाली पेट पीडानिल गोल्ड खाने के बाद ऑर्थोग्रिड। और ये सब किसके साथ लें? एलोवेरा, गिलोय, पारिजात, निर्गुंडी, सहजन, 5 में से जो भी 2-3 का रस मिल जाए उसी के साथ ले लें। सारी लड़खड़ाहट दूर हो जाएगी। और ये सूक्ष्म व्यायाम जो अभी हम कर रहे हैं, ये सूक्ष्म व्यायाम कर लें, भस्त्रिका, कपालभाति, अनुलोम विलोम प्राणायाम कर लें, और गेहूं और चावल बंद कर दें। जो गेहूं चावल खाएगा वो जल्दी ऊपर
जाएगा। इसलिए बाजरा खाओ, रागी खाओ। ये जो मोटे अनाज है ना, मिलेट ईयर भी चल रहा है, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने खान पान में थोड़ी तब्दीली लाएं। और एलोवेरा की सब्जी, एटीएम की सब्जी हमने बता रखी है। एलोवेरा 200 ग्राम, हल्दी 20 ग्राम और 5-10 ग्राम गाय का घी डाल करके उसमें थोड़ा हिंग डाल करके इसकी सब्जी बना लें और मिलेट्स के साथ खा लें। उपवास ज़्यादा करें, बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। जी, अगला प्रश्न आप ले लीजिए। अगला प्रश्न ले रहे थे स्वामी पूरी तरह जी, से लक्ष्मी का बता है। दिया बात रोगों का और लड़खड़ाहट का ऊपर। जी जी, लक्ष्मी गुप्ता पूछ रही हैं, उन्हें सिजोफ्रेनिया की प्रॉब्लम है और उसके लिए वो उपाय जानना चाहती हैं। सिजोफ्रेनिया के लिए एक तो अनुलोम विलोम के बाद जैसे मैंने कहा भ्रामरी उद्गीत करें। और लक्ष्मी गुप्ता जी से लेकर के जिनको भी सिजोफ्रेनिया, फिर बाइपोलर डिसऑर्डर, ओसीडी, स्ट्रेस, एंजाइटी, फिर ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो फिर कल मैं देख रहा था 20-25 रोगी मेरे को एक साथ मिले कल। क्योंकि एपिलेप्सी के बारे में सारी दुनिया में ऐसा डर फैला दिया है कि ये तो ठीक ही नहीं होती, और ओसीडी, बाइपोलर डिसऑर्डर, स्ट्रेस, ये तो ठीक ही नहीं होता है। ये सब रोज हमको यही भ्रांतियों के साथ लड़ना पड़ रहा है। डॉक्टरों ने बीमारियों का एक ऐसा वर्ग बना दिया है, एक ऐसा डर फैला दिया, इसलिए एलोपैथी को मैं डरपैथी, फिर उसके द्वारा फिर लोगों को खूब अलग अलग प्रकार की दवाएं खिलाते और उसको एक तरह से लूटपैथी बना दिया। लोग भी लूटे जा रहे हैं, शरीर भी लूट गया, जीवन भी लूट गया, पैसे भी लूट गए, घर परिवार बर्बाद हो गया। अरे भाई मेधावटी खा लो, मेमोरी ग्रिट ले लो, मेधा क्वाथ ले लो, ब्राह्मी शंखपुष्पी का सेवन कर लो, ब्राह्मी घृत खा लो, गाय का घी खा लो, गाय का दूध पी लो, और ये अनुलोम विलोम भ्रामरी उद्गीत कर लो, मेधाइष्टि से हवन कर लो, गाय का घी का दिया ही जला करके उसके साथ त्राटक कर लो, नहीं तो सूरज का चांद का त्राटक मुफ्त में मिलता है, उसको कर लो। और ये नंगे पैर, ये जो घास है ना, इसके ऊपर चल लिया करो। देखो ये घास के ऊपर नंगे पैर चल लिया करो, सुबह उठ करके दौड़ लगा लो। कम उम्र वाले दौड़ लगा लें, बड़ी उम्र वाले थोड़ा चल ले। तो ये छोटे छोटे उपाय हैं। और ये रिंग फिंगर के टॉप पर, अंगूठी के टॉप पर, दोनों हाथों में, दोनों पैरों में ये पॉइंट दबा लेते हैं। इससे भी ये स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, सिजोफ्रेनिया की ये प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाती है। जी मेरी बहन। स्वामी जी, अगला सवाल अग्रवाल का है। अपने 52 साल के पिताजी के लिए सवाल पूछ रहे हैं। अग्रवाल का कहना है कि इनके पापा का हार्ट का जो एओर्टिक वॉल्व था वो सिकुड़ गया है, तो अब क्या करें कि ये ठीक हो जाए और परेशानी से निजात मिले? इसके लिए एक तो ये अनुलोम विलोम करें। जो भी हमारे अग्रवाल भाई ने पूछा है अपने सरनेम के साथ ही, तो हार्ट के लिए हार्ट की 5 तरह की बड़ी समस्याएं हैं। एक तो अनुलोम विलोम भ्रामरी उद्गीत, और एक इसमें गोमुखासन बड़ा काम करता है। हार्ट में ब्लॉकेज हो तो अर्जुन की छाल दालचीनी से दूर हो जाते हैं, लौकी कल्प कराते हैं, लौकी का जूस, लौकी का सूप और ग्रीन वेजिटेबल्स और फ्रूट्स खिलाते हैं, ब्लॉकेज दूर हो जाते हैं। और अर्जुनारिष्ट और हृदयामृत दे देते हैं। साथ में यदि इजेक्शन फ्रैक्शन कम है तो कार्डियोग्रिट भी दे देते हैं। यदि जो है किसी का हार्ट एनलार्ज है वो भी ठीक हो जाता है। कैल्सिफिकेशन भी हार्ट का अर्जुन की छाल दालचीनी से ठीक हो जाता है, ये भी बड़ी समस्या है। और आजकल हार्ट वीक हो गया है, कार्डिक अरेस्ट उसी से बहुत ज़्यादा हो रहे हैं बच्चों को, जवानों की, जो आप दिखाते रहते हो, और दिखाते क्या रहते हो, ये हो रहा है। और कल तो आपने सारे आंकड़े भी रखे थे, कल परसों हमने इसके ऊपर पूरा विस्तार से प्रोग्राम रखा था कि 50% लोगों को का हार्ट वीक हो गया है। तो प्राणायाम करेंगे, अर्जुन की छाल दालचीनी या अर्जुनारिष्ट पिएंगे या हृदयामृत लेंगे, कोई भी एक उपाय कर लें। और सुबह उठ करके खाली पेट यदि लहसुन 1-2 कली खा लेते हैं तो फिर जिंदगी भर के लिए हार्ट का ये इंश्योरेंस हो गया। ये गोमुखासन कर लें, अनुलोम विलोम कर लें, हार्ट 100% अच्छा रहेगा। दोनों तरफ से ये गोमुखासन किया जाता है और साथ में ये पॉइंट दबाया जाता है हार्ट के लिए। अगला प्रश्न आप ले लीजिए। तो ललित अग्रवाल जी, आपके पिताजी बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे, अभी तो उनको आपके बच्चों के बच्चों की शादियां करनी है, इसलिए परेशान ना हो। अगला सवाल जयेश खत्री का है। उनकी बहन की दोनों किडनी में 4-4 mm का स्टोन आ गया है स्वामी जी, अब ये कैसे रिमूव होगा? तो ये भी नेचुरल तरीके से, मैं कहता हूँ ये पथरी तो अपने आप ही ठीक हो जाती है। लिथोम का इस्तेमाल करें, पत्थर चटाई का इस्तेमाल करें, गोखरू, कुलथ और जौ का काढ़ा पिए। तो ललित जी के बाद जो आपने जयेश खत्री जी का प्रश्न पूछा, ये कॉमन प्रश्न है, लाखों करोड़ों लोगों को ये समस्या है, पथरी है।
किडनी में स्टोन हो, गाल स्टोन हो, सभी प्रकार के स्टोन, किडनी के स्टोन के लिए तो सटीक है। मूली का सेवन ज्यादा करें। रोज एक मूली सुबह सुबह नमक के साथ खाना शुरू कर दें और उसके साथ एक रोटी भी, या किसी को पराठा खाने का शौक हो तो पराठा भी खा सकते हैं और थोड़े दिन के लिए दूध बंद कर दें। अब बताओ, मूली से ही पथरी निकल जाएगी, मूली से। और हम मूली क्षार यवक्षार देते हैं, तो इसलिए मैंने बताया कि जौ का ही सेवन करें रोटी के तौर पर, और बाकी चीज की रोटी नहीं, दलिया और रोटी खानी है तो जौ की खाएं। बहुत जल्दी ये किडनी स्टोन के बारे में बता दिया। गाल स्टोन हो तो पत्थर चटा और लीथोम एक नई औषधि हमने बनाई। इसके साथ साथ कपालभाति ज्यादा करना, पानी ज्यादा पीना, और एक मुट्ठी जौ, एक मुट्ठी गोखरू और एक मुट्ठी कुलथ, ये रात को करीब 2 लीटर पानी में भिगो दें और सुबह उबालें उसको धीरे धीरे, जो कूट करके, थोड़ा दरदरा करके कूट करके, और आधा लीटर बच जाए तो थोड़ा करके दिन में 3-4 बार इसको पी लें। एक सप्ताह में कैसी भी पथरी हो सब ठीक। और बार बार किडनी में स्टोन फॉर्मेशन होता है, और ये गाल स्टोन भी अच्छा होता है। ये खास बात है, जो लोगों के अंदर भ्रांति है कि वो तो निकलता नहीं, उसका कोई रास्ता नहीं निकलने का, तो वहीं डिजोल्व हो जाएगा, जैसे बना था वैसे ही खत्म भी हो जाएगा। अगला स्वामी जी, अब कार्यक्रम के अगले पड़ाव की तरफ चलते हैं। घर में हमेशा हमने देखा स्वामी जी की माँ के पास, दादी नानियों के पास हर एक मौसम से लड़ने का कोई ना कोई ऐसा, खाने में भी कुछ ना कुछ ऐसा होता था जिससे मौसम की मार से वो अपने घर के लोगों को बचा लेती थी। तो आज आप जरा बताइए कि मौसम जो ये बदलता हुआ है, इसमें आपके नुस्खे वाले पिटारे में क्या खास है इसके लिए, आप उसकी तैयारी करें। तब तक मैं कल के कार्यक्रम के बारे में दर्शकों को बता देता हूं। रात भर आती खर्राटों की आवाज, फैमिली परेशान, क्या है इसका इलाज? नींद की कमी से लग ना जाए कोई रोग, सोते हुए कैसे रोकें हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक। 10 उपाय से खत्म होगा खर्राटों का शोर, सुकून की नींद दिलाएगा योग। तो अगर आपके घर परिवार में भी कोई खर्राटे लेने का आदी है तो कल का ये कार्यक्रम आपसे बिल्कुल मिस नहीं होना चाहिए, और 7:56 से पहले इंडिया टीवी लगा लीजिएगा। तो स्वामी जी, आज क्या बना रहे हैं आप? देखो, किसी को ना मैंने देखा, बोले अनार खाते हैं तो दांत खट्टे हो जाते हैं, और एक तो बोली जी मेरी तो पित्त प्रकृति है, मैंने तो अनार खाया और मुझसे के मुंह में ही छाले हो गए। मैंने कहा अकेला अनार मत खाओ, अनार के साथ खीरा, ककड़ी, टमाटर जो आपको उपलब्ध है, किसी को सेव मिल जाए तो सेव, नहीं तो अमरूद ही सही। सेव है, अमरूद है, अंगूर है, ये फिर ये नारंगी है, ये सब फल आजकल सीजनली मिल रहे हैं। इनको सबको लेकर के, और किसी को थोड़ा मसालेदार भी बनाना है तो हमने चाट मसाला भी बना रखा है, तो थोड़ा सा मसाला डालिए, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा मसाला जो है वो घोटाला करता है। तो ये जो है ऐसे, ये जो सलाद है ना बड़ी ज़बरदस्त है। स्टीमर में डाल करके अथवा प्रेशर कुकर में डाल करके आप ये जो ग्रीन वेजिटेबल्स है ना, लौकी है, तोरई है, परवल है, टिंडा है, आजकल ये शिमला मिर्च हो गई, सारी चीज़ों को, उसमें थोड़ा एलोवेरा भी डालना चाहिए, ये गाजर आदि डाल लेना चाहिए, और उसको मटर को भी ऐसे ही डाल करके और स्टीम करके यदि ये सब्जियां खा लेते हैं ना, और थोड़ा सा सेंधा नमक और थोड़ी काली मिर्च, बस इतना ही पर्याप्त रहता है। स्टीम करके इनको हमने ये सब्जियों को खा लिया, इससे बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता। और सुबह ड्राई फ्रूट खा लें, रात को भिगो दें, और पहले सर्दियों में तो हम बिना भिगोए खिलाते थे, अब भिगो करके इसको खा लें। ये ड्राई फ्रूट्स या अंकुरित, किसी को ड्राई फ्रूट नहीं मिले तो ये तो मूंग है, मोठ है, मेथी है, और इसमें थोड़ा सा चना भी और मिला दो, और मूंगफली, तो मूंगफली भी बादाम का काम करती है। तो जो ये खाएगा फिर वो सीजन की मार से अपने आप को बचा पाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे हम रोज लोगों को ये छोटे छोटे घरेलू उपाय बताते रहते हैं, और लोग बहुत बहुत शुक्रिया। प्रणाम, धन्यवाद स्वामी जी। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।